आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद कोलगेट निकलेगा या मिर्ची? जिनको लगता है इसके अंदर कोलगेट निकलेगा वह लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट में सी लिखें, और जिनको लगता है इसके अंदर मिर्ची है वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में एम लिखें। चलो कट करके देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सब लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट करके ये वाला इमोजी सेंड करता है। ये तो कोलगेट निकला।